एक बार एक बहुत ही भूखा कुत्ता होता है। वो ढेर सारी रोटियां को खाने लगता है। तभी एक आदमी आता है और उसे अपने घर के पास से मारकर भगा देता है। बेचारा कुत्ता बहुत जोर जोर से रोने लगता है। थोड़ी देर बाद वो मार्केट पहुंचता है। वहां देखता है एक रिक्शा पूरा का पूरा रोटियों से भरा हुआ है। कुत्ता चुपचाप रिक्शे में चढ़ जाता है और आराम से रोटियां खाने लगता है। इतनी रोटियां खा लेता है कि वो बहुत ज्यादा मोटा हो जाता है। इतना मोटा कि अचानक वो आसमान में उड़ने लगता है। फिर धड़ाम से नीचे गिरता है और फिर से रोने लगता है। अब पता है वो क्यों रो रहा है? क्योंकि आप लोगों ने मेरी रील लाइक नहीं की, सब्सक्राइब नहीं किया और शेयर तो बिल्कुल भी नहीं किया।